ब्रह्मांड में गूंजने वाली की आवाज को लेकर वैज्ञानिकों ने पुष्टि की है कि ये ध्वनि ब्रह्मांड में हमेशा गूंजती रहती है। वही कुछ लोगों का मानना है कि यह ओम की आवाज है, जो कि इस ब्रह्मांड के बनने से भी पहले की है और उसे धर्म से जोड़ने की कोशिश करते हैं। दरअसल इसे सुनकर ऐसा लगता है कि जैसे कि आप किसी बहुत शोरगुल वाली जगह पर बैठे हों। वैज्ञानिकों ने बताया है कि ये आवाज ग्रेविटेशनल वेव यानी कि गुरुत्वाकर्षण तरंगों की वजह से निकलती है। आपको इस आवाज को सुनकर कैसा लग रहा है, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। और यदि आप भी स्पेस और साइंस में दिलचस्पी रखते हैं तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं।